हाय एवरीवन, दिस इज़ नॉलेज टॉपर। और आज की इस वीडियो में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रॉब्लम और मसला जो है वो होता है लोगों को जब वो अपने कंप्यूटर से बेसिकली वीडियो बनाते हैं। ठीक है ना। तो जब वीडियो को रिकॉर्ड कर रहे होते हैं किसी भी पर्पज़ के लिए, भले वो प्रेजेंटेशन के लिए हो या किसी और पर्पज़ के लिए वीडियो बना रहे हो अपनी पीसी से, तो उनको एक बहुत प्रॉब्लम आता है कि जब वो बोल रहे होते हैं तो पीछे बैकग्राउंड के अंदर ना काफ़ी डिस्टरबेंस होती है या वॉइस होती है। तो उसको थोड़ा कम करने के लिए, उस वॉइस को डिक्रीज करने के लिए जो बैकग्राउंड के अंदर आती है, उसके लिए मैं आपको आज कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ। एक तो हम सेटिंग्स देखेंगे विंडोज़ 10 के अंदर, और विंडोज़ 7 के अंदर भी ये फीचर है जो कि हम अभी देखते हैं सेटिंग्स के अंदर। लेकिन सेटिंग्स से पहले कुछ दो चार चीज़ें हैं, उनका ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। ठीक है ना। जैसे कि आपने जब भी आपका चार्जर लगा हो आपके लैपटॉप में तो आपने वीडियो नहीं बनानी, क्योंकि उस टाइम पे जो है वो एक चीज़ ये रहती है कि भाई आपका जो फ़ैन होता है ना लैपटॉप का, क्योंकि फिर आपका पीसी ज़्यादा टाइम के लिए अगर चल रहा होता है या ऑलरेडी चार्ज होता है आपका लैपटॉप, तो वो हीट अप करना शुरू कर देता है। तो आपके लैपटॉप के अंदर एक कूलिंग फ़ैन दिया होता है, तो फिर वो स्टार्ट हो जाता है चलना। तो जिसकी वजह से जो है वो बेसिकली नॉइस क्रिएट होती है आपकी वीडियो के अंदर। तो आपने ये चीज़ देखनी है। अच्छा, इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए क्या करना है, जैसे कि आप वीडियो बना रहे हैं और सडनली फ़ैन जो है वो बेसिकली चल गया है, तो अब आपने क्या करना है, आपने उस वक्त वीडियो नहीं बनानी है। आपने सिंपल जो यहाँ पर इधर स्टार्ट के अंदर स्लीप का ऑप्शन होता है ना, इधर इधर क्लिक करके जो हमारे पास ये पावर के अंदर यहाँ पे स्लीप का ऑप्शन होता है, इसको दबा दें आप। तो ऐसा होगा कि 5 6 8 मिनट के बाद आपने दोबारा इसको खोल लेना है। तो फिर जो है वो मसला आपका रिजॉल्व हो जाएगा, क्योंकि थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा आपका पीसी। ठीक है। तो ये चीज़ों का ख्याल आपने रखना है। उसके बाद जो सेटिंग की बात है वो मैं आपको बताता हूँ। सेटिंग्स में आपने क्या करना है, सिंपल क्लिक करने इधर टाइप हेयर टू सर्च के अंदर, और यहाँ पे लिखें सेटिंग्स। ठीक है। सेटिंग सर्च करेंगे तो यहाँ पे ऐसा आ जाएगा सेटिंग्स। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे सिस्टम का ऑप्शन दिया हुआ है, सिस्टम पे डबल क्लिक करना है। ठीक है। डबल क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे साउंड का ऑप्शन दिया होता है। साउंड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने साउंड कंट्रोल पैनल आ जाएगा लिखा हुआ। साउंड कंट्रोल पैनल पे आप क्लिक करें। ठीक है। और यहाँ पर देखें रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दिया हुआ है। रिकॉर्डिंग के ऑप्शन पे अब आप देखें यहाँ पर एक फ्लक्चुएशन हो रही है। ये फ्लक्चुएशन बेसिकली जो मैं बोल रहा हूँ उसकी फ्लक्चुएशन है। ठीक है। मैंने इसकी सेटिंग्स जो है वो चेंज की हुई हैं, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपने उसको रखना है। सिंपल आपने डबल क्लिक करना है इसके ऊपर। ठीक है। डबल क्लिक करना है, याद रखें। मैं आपको दोबारा करके दिखाता हूँ। ये देखें, सिंपल आपने डबल क्लिक करना है इसके ऊपर, और यहाँ पर देखें लेवल्स का ऑप्शन दिया होगा। ठीक है। लेवल्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे ये सेटिंग मैंने अपने हिसाब से की हुई है, क्योंकि हर इंसान की जो आवाज़ होती है, किसी की थोड़ी भारी आवाज़ होती है, किसी की थोड़ी लो आवाज़ होती है। तो उस हिसाब से आपने ये ऊपर की सेटिंग चेंज कर लेनी है माइक्रोफोन की। ये बेसिकली आपकी आवाज़ पर डिपेंड करता है। अगर आपकी आवाज़ थोड़ी भारी है तो आपने इसको 50 के लगभग रखना है, और अगर आपकी थोड़ी सी धीमी आवाज़ है तो आपने इसको बढ़ा देना है। ठीक है ना। इस तरीके से आप अपनी सेटिंग्स को अपने हिसाब से जो है वो कर सकते हैं। ठीक है। अ, असल जो मेन चीज़ है वो ये है माइक्रोफोन बूस्ट। ठीक है। यहाँ से जो है वो ज़्यादातर जो बैकग्राउंड की नॉइस का जो ऑप्शन होता है ना, जो डिस्टरबेंस क्रिएट होती है वो यहाँ से होती है, क्योंकि पीछे की आवाज़ खुली हुई होती है। रैंडम जब विंडोज़ 10 आपके पीसी में इंस्टॉल होती है, कभी आप इस सेटिंग्स को नहीं देखते, पहली दफ़ा इस सेटिंग्स को चेंज कर रहे होते हो, तो ये बेसिकली यहाँ तक होता है, तकरीबन 60 70 या 50 के लगभग आपको मिलेगा। इसको रैंडम सेटिंग्स हुई भी होती है। तो आपने क्या करना है, इसको एज लो एज पॉसिबल पे लेके जाना है, यानी कि एज लो एज पॉसिबल मीन्स 0.00 है। यहाँ पर जो है वो डिस्टर्बेंस और जो नॉइज होगी वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। तो आपने इस चीज़ का जो है वो ख्याल रखना है, और इस तरीके से आपने सेटिंग्स कर लेनी है। अगर आपको चेक करना हो कि किस तरीके से मैं सेटिंग, सबसे पहले तो हमें 0.0 पे लेके जाना है इसको। और यहाँ पर माइक्रोफोन की आवाज़ को अगर आप जानना चाह रहे हैं कि यार मैं देखूं कि कितनी आवाज़ आ रही है रिकॉर्डिंग में, तो यहाँ पर लिसन का ऑप्शन भी दिया होता है। इस लिसन के ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पे लिसन टू दिस डिवाइस पे क्लिक करेंगे, और अप्लाई और ओके कर देंगे। तो फिर आप जैसी कुछ चीज़ बोलेंगे ना, तो आपको वो चीज़, आपकी आवाज़ जो है वो वापस जो है वो आपको सुनाई देगी। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी क्लैरिटी है। और अगर इससे भी कोई मसला अगर आप लगता है, क्योंकि इस चीज़ से जो है वो इतनी क्लैरिटी नहीं आती आपकी वॉइस के अंदर। आप फिर जो आप एक दफ़ा रिकॉर्ड करके देख लें वीडियो को, किसी भी सॉफ्टवेयर से अगर आप रिकॉर्ड कर रहे हैं तो आप रिकॉर्ड करके देख लें, और छोटी सी रिकॉर्डिंग करें 6 7 8 मिनट की टेस्टिंग के लिए। और फिर आपको पता चल जाएगा कि आया कि वो जो बैकग्राउंड की जो नॉइसेस आ रही थी पीछे से, वो काफ़ी हद तक जो है वो कम हुई हैं कि नहीं हुई है। इस सेटिंग से कंप्लीटली आप नहीं कह सकते कि जो है वो बैकग्राउंड की नॉइसेस ख़त्म हो जाएंगी, लेकिन काफ़ी हद तक इसमें कमी आएगी, क्योंकि कुछ नॉइजेज ऐसी होती हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी जो है वो थोड़ी सी लाउड होती है। तो जिसकी वजह से जो है वो बेसिकली वो एलिमिनेट नहीं हो पाती कम्प्लीटली, लेकिन
उसकी जो बेसिकली जो नॉइस और डिस्टर्बेंस होती है वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है, जो कि आपके बोलने से जो है वो पीछे छुप जाती हैं, ठीक है ना, वो इतनी वाज़ेह नहीं सुनाई देती। तो ये एक सेटिंग्स आपको बतानी थी, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। इस तरीके से अगर आपको ये चीज़ आपके लिए वर्क करती है, चैनल नॉलेज टॉपर पे जो है वो सब्सक्राइब कर देगा और हमारे पेज को लाइक ज़रूर करेगा। और हमारा फेसबुक पर भी पेज है, आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। इस तरह की बहुत सारी वीडियोस, नॉलेजेबल वीडियोस आपको हमारे चैनल पे जो है वो मिलती हैं। काफ़ी सारे कोर्सेज, काफ़ी सारे सब्जेक्ट से रिलेटेड मिलती हैं और डिफरेंट ट्यूटोरियल से रिलेटेड मिलती हैं। तो ये थी जी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे पेज को लाइक करें। थैंक यू सो मच एवरीवन।